नमस्कार दोस्तों। मशहूर शायर राहत इंदौरी साहब का एक पुराना शेर है, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहां पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। राहत इंदौरी साहब का यह शेर बीते कुछ सालों में बार बार बुलडोजर के नाम पर जिस तरह से नाइंसाफियां हुई है, जिस तरह से कायदे कानून की धज्जियां उड़ाकर अदालती आदेश के बिना सत्ता के शीर्ष पर बैठे हुक्मरानों के आदेश से जिस तरह से बुलडोजर से घरों को रौंदा गया, खासतौर से अल्पसंख्यकों के घरों को, मुसलमानों के घरों को, और बिना किसी कानूनी प्रक्रिया को पूरा किए हुए, तो कई बार हम जैसे लोगों ने इस शेर का जिक्र किया कि जो लोग आज तालियां बजा रहे हैं, जो लोग आज खुश हो रहे हैं कि चलो ये घर तो मुसलमान का है, इसे रौंद दिया बाबा के बुलडोजर ने, मामा के बुलडोजर ने, तो हम सब लोग यही शेर सुनाते रहे अपने वीडियो में कि आग कभी आपके घर तक भी पहुंचेगी, ये बुलडोजर कभी आपके घर तक भी पहुंचेगा, तब लगेगा कि यह गलत हो रहा है। वही हुआ है। मुंबई में जैन समाज का एक पुराना मंदिर, जिसके बारे में कहा जा रहा 90 साल पुराना पार्श्वनाथ दिगंबर जैन मंदिर को बीएमसी ने विले पार्ले इलाके में तोड़ दिया, तहस नहस किया। 2 दिन पहले बुलडोज किया, 16 तारीख को, 3 दिन पहले मान लेते हैं। क्या हुआ उस मंदिर को लेकर, क्या विवाद है, कैसे प्रदर्शन कर रहे हैं, यह आगे बताने से पहले मैंने शेर का जिक्र क्यों किया।